बारिश में वाटरफॉल के मनमोहक नज़ारे को देखने आ रहे हैं पर्यटक। हतगढ वाटरफॉल के मनमोहक नज़ारे को देखने के लिए पर्यटक यहां पर आने लगे हैं। अच्छी वर्षा से ऐतिहासिक जलप्रपात सभी को अपनी ओर खींचने लगा है। प्राकृतिक नज़ारे को निहारने सागर जिले सहित रायसेन, विदिशा, भोपाल समेत आसपास के जिले से लोग आने लगे हैं। रविवार को प्राकृतिक वाटरफॉल अपने पूरे शबाब पर था। आज रविवार छुट्टी का दिन होने से प्राकृतिक नज़ारे को देखने भारी भीड़ रही। अधिक जानकारी के लिए आइए देखते हैं सागर हतगढ से सलमान कुरैशी की रिपोर्ट। देखते रहिए मेरा भारत न्यूज।